Hey! दरवाजा इस तरफ है दोस्त। हम मिल चुके हैं? नहीं सर, मैं विजिटर हूँ MIT से। MIT। नाम क्या बताया? हार्वर्ड। वाह, मेरा नाम भी हार्वर्ड है। मैं हार्वर्ड पॉट्स। और मैं हूँ हार्वर्ड स्टार्क। मुझे लगता था मेरे पापा बहुत सख्त थे, लेकिन अब पीछे देखता हूँ तो सब अच्छी बातें याद आती है। हाँ, कभी कभी सॉलिड ज्ञान देते थे। अच्छा, तो क्या कहते? दुनिया की सारी दौलत मिलाकर भी एक पल नहीं खरीद सकते। समझदार थे। हाँ, वो तो थे ही। तुमसे मिलकर अच्छा लगा पॉट्स। हाँ हार्वर्ड, सब एकदम अच्छा हो जाएगा। आपने मेरे लिए, मतलब इस देश के लिए जो कुछ भी किया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।